माशाल्लाह महबूब दाने नहीं माँ जी माशाल्लाह मानी कैटल फार्म तो आ गई जी महबूब दाने नहीं माँ जी माशाल्लाह खूबसूरत जी वाकई जी भी महबूब ने कहा इसने बिल्कुल माशाल्लाह जी खूबसूरत जी भले खूबसूरत जी माशाल्लाह सॉरी मतलब इस फार्म नहीं बड़ी गायें में माशाल्लाह देसी गायें जी बड़ी गाय माशाल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह खूबसूरत दोंदा जी होम ब्रीड जी होम ब्रीड जी माशाल्लाह क्या बात है माशाल्लाह खूबसूरत जी खूबसूरत जी काली आँखें वाली जी खूबसूरत आ गए बच्चे खूबसूरत जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी होम ब्रीड जी सेटिंग है ना जी ये छोटे बच्चे वास्ते अच्छा जीरो से है माशाल्लाह खूबसूरत जी क्या बात अच्छा माशाल्लाह ये केड़े आ रही नहीं ये इछराल तो आंदी इकबाल को तरह गंदी माशाल्लाह सब जंगी माल है माशाल्लाह जी सब साहब आ गया ना जी ये शेरू माँ है हां जी ये शेरू की मां भी माशाल्लाह इस ना ला के ना क्या बात है करके चलो हट माशाल्लाह क्या बात ये जो शेरू होम ब्रीड है सुना माशाल्लाह वाकई माशाल्लाह नस्ल नस्ल वाकई माँ भी शेर है ना जी पता को पुत्र भी शेरू है क्या बात है ठीक जी क्या बात है माशाल्लाह माशाल्लाह क्या खूबसूरत भैंसा जी कट्टे कट्टियाँ जी होम ब्रीड जी माशाल्लाह डेरा है मजा दी होगी माशाल्लाह खूबसूरत जी कट्टे कट्टियाँ जी होम ब्रीड जी डेरा अनमोल जी कैटल एंड एग्रीकल्चर डेयरी फार्म माशाल्लाह खूबसूरत माल माशाल्लाह होम ब्रीड खूबसूरत
और तो 6 दिन पूरी फेर भी लाए हुई थी ये नहीं जाना है आओ जी अच्छा माशा इधर देख इधर चलो ठीक चलो आज दोनों के बना दिए जी जी दूसरा दुम्बे की बनाई उस वाले 27 हैं जी हो गया आलू लगा टमाटर लगा अच्छा जी ये अगर सारी जगह है जड़ी जितनी फसल है मकई लगी ये सारा टमाटर हो गया अच्छा जी माशाल्लाह ये टमाटर है जी जी टमाटर है माशाल्लाह जी माशाल्लाह ये सारी जगह टमाटर लगाया जी सारी जगह लगा। सामने माल्टियां दा बाग है जी ये वाला जी जी सामने अच्छा जी माशाल्लाह ये कितनी जगह था जी ये 200 कनाल टमाटर हो गया जी 200 कनाल एक ये जी भी ये टमाटर आलू है? जी अच्छा जी ये आलू है जी ये जी प्याज है जी देखो जी ताज़ा और फ्रेश माल अपनी ज़मीन का साथ और ये टंकी है पानी की बड़ी
अनार का बाग है। माशाल्लाह नुकाट। अंगूर, आलू बुखारा, ये जी दावत ख़ास का एहतमाम हो रहा है। ये स्पेशल तुड़ा वास्ते ये साथ साथ जो फलों के दरख्त हैं, ये अंगूर है। ये पानी की टंकी है।